हे व्हाट्सअप गाइज, मैं हूं मैक नियाजी और आज के इस वीडियो में मैं अनबॉक्स करने वाला हूं सोनी का MDR-XB55AP। ये एक्स्ट्रा बेस ईयरफोन है जिसमें आपको माइक की फंक्शनैलिटी भी मिलती है। इसका एक और मॉडल भी आता है जो कि है MDR-XB50AP। इसमें आपको माइक नहीं मिलता है, बस इन दोनों में ये डिफरेंस है। और इसमें आपको माइक मिलेगा कॉल्स के लिए, हैंड्स फ्री फ़ोन कॉल्स यहाँ पे लिखा हुआ है, और बेस बूस्टर इसमें दिया हुआ है, ऐसा यहाँ पे मेंशन है। बॉक्स पे देख लेते हैं और क्या फीचर्स मेंशन है। यहाँ पे आपको ये येलो कलर का स्टिकर देखने को मिलता है जो कि बताता है कि ये प्रोडक्ट जेन्युइन है, क्योंकि यहाँ पे ये स्टिकर है और ये स्टिकर बोलता है कि 1 ईयर वारंटी। जो प्राइस है वो यहाँ पे लिखा हुआ है 2490, और ये आपको मिल जाएगा लगभग 2100 से 2200 की रेंज में अमेज़ॉन पे, पेटीएम पे, फ्लिपकार्ट पे, स्नैपडील पे। तो मैंने ये ख़रीदा है पेटीएम के थ्रू, एक डील में मिल गया था मुझे ये। सो देख लेते हैं इसके बॉक्स पे क्या लिखा हुआ है। ये ब्लू कलर में मैंने मंगाया है, आप देख सकते हैं। बॉक्स कुछ इस तरीके से आपको मिलेगा और सोनी कॉर्पोरेशन यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ है मेड इन थाईलैंड, जैसा कि आप देख सकते हैं। एक्स्ट्रा बेस लिखा हुआ है एक साइड पे, सामने की तरफ भी एक्स्ट्रा बेस है और मॉडल नंबर दिया हुआ है। यहाँ पे स्टिकर, वारंटी इन्फॉर्मेशन है और प्राइस इन्फॉर्मेशन है। बैक साइड में आप देखेंगे तो आपको ईयरफोन का ग्लिम्स मिलेगा देखने को। तो ये है इसका बॉक्स। चलिए ओपन कर लेते हैं इसके बॉक्स को और देखते हैं कि हमको इस बॉक्स के अंदर और क्या क्या मिलता है। तो इस बॉक्स के अंदर हमको सबसे पहले ये ईयरफोन्स रखे हुए दिखाई देते हैं। यूज़र मैनुअल जो कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से है। एक पाउच जिसमें कि आप अपने ये ईयरफोन्स को रख सकते हैं। 3 बड्स का सेट जिसमें आपको मिलेगा एक स्मॉल, मीडियम और लार्ज। काफ़ी खूबसूरत कलर ये मुझे लग रहा था, इसी को मैंने ऑर्डर किया इसीलिए। तो सबसे पहले मैं आपको दे देता हूँ इसका एक फ़िज़िकल ओवरव्यू। तो यहाँ पे आप देखेंगे नीचे की तरफ ये 3.5 mm का ऑडियो जैक है जो कि गोल्ड प्लेटेड है। एल शेप में ये कनेक्टिविटी दी हुई है। वायर जो है वो फ्लैट टाइप है, इसीलिए इसमें मुड़ने का कोई झंझट नहीं रहेगा, गांठ पड़ने का कोई झंझट नहीं है। और लेंथ देख लेते हैं इस केबल की कितनी है। तो ओ माय गॉड, बहुत ज़्यादा लेंथ है इसमें दी हुई। और ये वायर की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, जैसा कि आप देख सकते हैं। मैं जूम करके दिखा देता हूँ, अगर आप देख पाएँ तो ये फ्लैट टाइप केबल है और वायर की क्वालिटी अच्छी है। यहाँ पे आप अगर देखें तो लिखा हुआ है थाईलैंड, और इसके बैक साइड पे लिखा हुआ है MDR-XB55। और ये एक एडजस्ट करने की एक यहाँ पे एक मैकेनिज़्म दिया हुआ है जिसके अकॉर्डिंग आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं कि कहाँ तक का आपको ये चाहिए है, इसको वाई शेप बनाने के लिए। अब इसके ऊपर जब आते हैं तो हमको अब मिलता है यहाँ पे ये एक बटन, और इसके अपोजिट में है माइक दिया हुआ। तो ये बटन बेसिकली सॉन्ग्स को प्ले और पॉज करने के लिए होगा और कॉल को लेने और डिस्कनेक्ट करने के लिए होगा। ऊपर की तरफ जब बढ़ते हैं तो हमको मिलता है यहाँ पे सोनी की ब्रांडिंग। यहाँ पे लिखा हुआ है ये लेफ़्ट ईयर के लिए है, और ये बर्ड्स इसमें दी हुई हैं। ये मेटालिक है जो इसका इस एक्सटीरियर है। दूसरे ईयरफोन में आप देख सकते हैं यहाँ पे भी लिखा हुआ है सोनी, और ये मेटल का है, और रेड कलर में यहाँ पे लिखा है ये राइट ईयर के लिए है। और एक यहाँ पे ओपनिंग भी दी हुई है दोनों ईयर कप्स में। तो ये है इसका फ़िज़िकल ओवरव्यू। अब मैं इस ईयरफोन से कुछ सॉन्ग्स को प्ले करके सुनूंगा और उसके बाद मैं इनका एक कंप्लीट रिव्यू आपको दूंगा कि कैसे ये ईयरफोन परफॉर्म करते हैं और क्या ये वैल्यू फॉर मनी है या नहीं है, क्या इनकी क्वालिटी है और इनकी रेटिंग्स हैं, वो मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। तो गाइज़, मैं इन हेडफोन्स को काफ़ी सुन चुका हूँ यार, लेकिन मतलब अब मज़ा आ गया। बहुत बेहतरीन हेडफोन है यार सोनी के यार। मतलब अपने नाम को इसने जो है वो चरितार्थ कर दिया, यानी सिद्ध कर दिया यार कि ये सोनी है यार। धांसू साउंड है, और अगर मी A1 में आप अगर इसको सुन लेंगे, ऊपर वाले ही आपके कानों का मालिक है। जोक्स अपार्ट,
मी A1 का जो आउटपुट है दैट इज़ फैबुलस ऑसम, बहुत अच्छा आउटपुट है यार मी A1 का। और उस पर अगर आप ये सोनी के हेडफोन लगा के सुनोगे तो माइंड ब्लोइंग यार, बहुत ज़बरदस्त आउटपुट मिलने वाला है। बहुत धांसू हेडफोन है यार ये। और इनका जो फिट है आपको दिखाऊं, इतना बेहतरीन आता है, एकदम मस्त। ये देखिए क्या बेहतरीन फिट हो जाते हैं, ऐसे वैसे कैसे भी हिलाओ ये निकलेंगे नहीं बाहर। मस्ती में झूमो ऐसे ऐसे जैसे भी करो, लेकिन ये हेडफोन आपके कान से बाहर नहीं होंगे, बशर्ते सही बड यूज़ करा है। ये नहीं कि यार आपका कान का साइज़ है स्मॉल, बड यूज़ कर रहे हो आप एकदम बड़ा वाला, कैसे फिट होगा? नहीं। तो जो डेडिकेटेड बड है आपके कान में सही से फिट हो जाए उसको यूज़ करना, तो साउंड आउटपुट आपको बहुत ही गज़ब का मिलने वाला है। रेटिंग बता दूँ? बता देता हूँ। अब यार यहाँ तक आए तो रेटिंग सुन लो। रेटिंग में मतलब कोशिश करता हूँ यार, ये कोई बहुत बड़ा मैं तोप नहीं हूँ कि यार मैंने रेट कर रहा हूँ यार। रेटिंग बेस के सेक्शन में मैं इसको दूंगा 9.9 आउट ऑफ 10। ट्रेबल के सेक्शन में मैं दूंगा 8.5 to 8.8 आउट ऑफ 10। और ओवरऑल लाउडनेस के सेक्शन में मैं दूंगा 9 to 9.2 आउट ऑफ 10। यानी कि यार बेहतरीन ईयरफोन्स है। इसका ये, हाँ इसकी बात सुन लो, ये जो इसका जो माइक के अपोजिट सेक्शन में जो बटन दिया है, इससे आप सॉन्ग्स को प्ले और पॉज कर सकते हो। 2 बार इसको पुश करोगे तो ये नेक्स्ट ट्रैक पे ले जाएगा। ये एक एडिशनल फीचर तुम्हें मिल जाएगा इसमें। दूसरी ख़ास बात क्या है कि इसका जो ये जैक है ये एंगुलर है, यानी कि एल शेप वाला है, तो ख़राब होने के चांसेस कम हैं। और साउंड आउटपुट तो आपको बेहतरीन मिलने वाला है। तो यार इस जो प्राइस रेंज है, यानी कि ये मुझे मिल गया था 1900, अभी ऑफ़र भी चल रही है दिवाली वाली, लेना हो तो ले लो, एकदम गज़ब का है यार ये ईयरफोन। और इस ऑफ़र में ले लोगे तो मज़ा आ जाएगा। तो मेरी तरफ से 100% श्योर आप इस ईयरफोन को ले सकते हो। अगर आपका बजट है 2000 या 2500 के अप्रॉक्स, तो आप इस हेडफोन को डेफिनेटली कंसिडर करो, रिग्रेट नहीं करोगे। मुझे भी थोड़ा क्रेडिट दे देना मेरे वीडियो को लाइक करके। तो गाइज़ आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया है तो यार प्लीज़ लाइक कर दो। और मैं कुछ मेहनत कर रहा हूँ तो उस मेहनत की थोड़ी सी ये लाज रख लो यार, कि मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। अगर कुछ ठीक ठाक लगता है और यहाँ तक आते हो देखने तो यार सब्सक्राइब भी कर दो। मैं फ्यूचर में आपके लिए ऐसे ही बेहतरीन से वीडियो, टेक से रिलेटेड रिव्यूज़, अपडेट्स और न्यूज़ लाता रहूँगा, और आपको ऐसे ही पकाता रहूँगा शायद। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को जिसका नाम है मैक नियाजी। और मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर ऑफ योरसेल्फ एंड मीट मी इन माय नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।